आयुर्वेदिक ज्ञान हिंदी की सारी वीडियो फ्री में देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल में जो घंटी का आइकन दिया है उस पर भी एक क्लिक करें, जिससे कि हमारी वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगी और वीडियो को पूरा देखें। तुलसी शब्द का अर्थ है अतुलनीय पौधा। तुलसी भारत में सबसे पवित्र जड़ी बूटी मानी जाती है और जड़ी बूटियों की रानी भी कहलाती है। यह एशिया के दक्षिणी भाग जैसे थाईलैंड, भारत और हिंदू प्रभावित देशों में पाई जाती है। हिंदू पिछले 5000 सालों से तुलसी की सुबह और शाम पूजा करते आए हैं। इसके प्रभावी फायदों के कारण यह भारत में ही नहीं दुनिया भर में जानी जाती है। तुलसी के तेल के फायदे और नुकसान। तुलसी एक अत्यधिक सुगंधित जड़ी बूटी है जो सबसे अधिक खाना पकाने में मसाले के रूप में प्रयोग की जाती है, लेकिन यह अपने विभिन्न स्वास्थ्य लाभों के लिए भी काफी लोकप्रिय है। तुलसी के पत्तों और फूलों में कई रासायनिक यौगिक केमिकल कॉम्पाउंड्स हैं जो बीमारी को रोकने और स्वास्थ्य को बढ़ाने में उपयोगी हैं। यह कम कैलोरी वाली जड़ी बूटी एंटीऑक्सीडेंट, जलन और सूजन कम करने और जीवाणुरोधी गुणों से समृद्ध है। इसके अलावा यह विटामिन ए, सी और के, मैंगनीज, तांबा, कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम और ओमेगा रिंग 3 फैट्स जैसे आवश्यक पोषक तत्वों से परिपूर्ण है। यह सभी पोषक तत्व आपके समग्र स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छे हैं। आइए विस्तार से जानें तुलसी के असंख्य स्वास्थ्य लाभों को। तुलसी का फायदा खांसी के लिए। तुलसी खांसी के सिरप में एक महत्वपूर्ण घटक होता है, लेकिन बजाय सिर्फ खरीदने के आप घर में ही एक अच्छी घरेलू औषधि बना सकते हैं जो उतनी ही असरदार होगी। 8 तुलसी के पत्ते और 5 लौंग 1 कप पानी में डालें और 10 मिनट के लिए इसे उबाल लें। आप स्वाद के अनुसार कुछ नमक भी डाल सकते हैं। इसे ठंडा होने दें और फिर खांसी में राहत के लिए इसे पी लें। खांसी के कारण गले में खराश के लिए तुलसी के पत्तों के साथ उबले हुए पानी से गरारे करें। तुलसी ब्रोंकाइटिस और दमा जैसी अन्य सांस की समस्याओं के लिए भी एक प्रभावी उपचार है। खांसी के लिए घरेलू उपचार। तुलसी पत्ते खाने के फायदे। सर्दी और जुकाम में तुलसी के पत्ते बुखार और जुकाम के इलाज में इस्तेमाल किए जा सकते हैं। सर्दी और जुकाम से राहत के लिए कुछ ताज़ा तुलसी के पत्ते चबा लें। बरसात के मौसम के दौरान मलेरिया और डेंगू बुखार का खतरा होता है। ऐसे में पानी में उबालने के बाद तुलसी की कोमल पत्तियों का सेवन करें। यह आपको इस प्रकार के बुखार से सुरक्षित रखेंगी। डेंगू के घरेलू उपचार। जब तीव्र बुखार से पीड़ित हों, तुलसी की पत्तियों को 1 कप पानी में इलायची पाउडर के साथ उबालकर काढ़ा बनाकर दिन में कई बार पिएं। तुलसी के पत्तों का रस तेज बुखार को कम कर सकता है। बुखार कम करने के घरेलू उपाय। साथ ही सर्दी जुकाम में तुलसी, अदरक, काली मिर्च की दूध वाली चाय पीने से बहुत आराम मिलता है। सर्दी जुकाम के घरेलू उपाय। तुलसी पत्ते चबाने के लाभ। करे तनाव को दूर। तुलसी के पत्ते तनाव को दूर करते हैं। विभिन्न अध्ययनों से पता चला है कि तुलसी की पत्तियां तनाव के खिलाफ महत्वपूर्ण सुरक्षा प्रदान करती हैं। तुलसी ऊर्जा और ध्यान बढ़ाने के लिए भी काम करता है, जिससे से ये दोनों तनाव को दूर करने में मदद करते हैं। तुलसी आपके शरीर के अंगों में रासायनिक तनाव के खिलाफ भी रक्षा करता है। स्वास्थ्य विशेषज्ञ तुलसी के 10 से 12 पत्ते दिन में 2 बार चबाने की सलाह देते हैं ताकि तनाव संबंधी बीमारियों को रोका जा सके। तुलसी के पत्तों को दैनिक चबाने से आप अपना रक्त भी शुद्ध कर सकते हैं। तनाव के घरेलू उपचार। तुलसी का लाभ। प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ाने के लिए ताज़ा तुलसी के पत्ते नियमित रूप से खाने से आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा मिलेगा। तुलसी का उपयोग श्वसन संबंधी विकारों के इलाज के लिए भी किया जाता है। अस्थमा उनमें से एक है। यह अन्य समस्या जैसे ब्रोंकाइटिस और फेफड़ों के संक्रमण का इलाज करने में भी मदद करती है, जो मुख्य रूप से कमजोर प्रतिरक्षा प्रणाली के कारण होते हैं। अध्ययनों से पता चलता है कि तुलसी में विभिन्न रासायनिक यौगिक शरीर में संक्रमण से लड़ने वाली एंटीबॉडी के उत्पादन में 20% तक की वृद्धि करते हैं। सर्वोत्तम परिणाम के लिए सूखे तुलसी के पत्तों की बजाय ताज़ा तुलसी के पत्तों का उपयोग करें। रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाने के लिए क्या खाएं? तुलसी के रस का फायदा। आंखों के लिए 100 ग्राम ताज़ा तुलसी की पत्तियां विटामिन ए की दैनिक उचित खुराक देती हैं। विटामिन ए में एंटीऑक्सीडेंट गुण हैं और वह स्वस्थ दृष्टि आंखों के लिए आवश्यक है। ताज़ा तुलसी का रस अर्क आंखों की सूजन और रतौंधी नाइट ब्लाइंडनेस के लिए अच्छा है, जो आमतौर पर विटामिन ए की कमी के कारण होता है। आंखों की सूजन के लिए प्रतिदिन बिस्तर पर जाने से पहले प्रभावित आंख में काली तुलसी के रस की 2 बूंदें डाल लें। तुलसी अर्क बनाने का